भाजपा महायुती उमेदवार डॉक्टर सुभाष भामरेच्या प्रचारार्थ उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह यांच्या उपस्थितीत भव्य सभा संपन्न याबाबत उत्तर असे की वोट बँकेला गाबरूनच उद्धव ठाकरे यांनी अयोध्या दौरा रद्द केला प्राणप्रतिष्ठेचे निमंत्रण मिळाल्यानंतर देखील अयोध्याला गेले नाहीत समर्थन सावरकरांना विरोध सनातन धर्माला विरोध करण्याबाबत उद्धव ठाकरेंची भूमिका काय अशी विचारणा देखील या प्रसंगी विचारणा करत विकासाची धमक फक्त मोदी सरकारमध्येच असल्याचा दावा केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा यांनी या भव्य प्रचार सभेला केला इंडिया आघाडी ही परिवार वाचवण्यासाठी एकत्र आली आहे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्या काळात देशाने चौफेर विकास केला असून चंद्रयान चंद्रावर सोडले ज्यांचे स्वतःचे वेळा राजकीय लॉन्चिंग फसले आहे ते काय देश असा सवाल गृहमंत्री शहा यांनी केला आहे राहुल गांधींची खिल्ली उडवत प्रश्न उपस्थित केला आहे सत्ता लोभासाठी इंडिया आघाडीत गेलेले उद्धव ठाकरे यांना अमित शहानी या पाच बोचणारे सवाल देखील या ठिकाणी उपस्थित केले धुळे शहरातील दशरा मैदान या ठिकाणी झालेल्या या चार सभेला गृहमंत्री केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा यांनी आज दुपारी सभेत जाहीर सभेत प्रश्न उपस्थित केले असून अमित शहा विरोधकांवर बरसले मोदींना पुन्हा एकदा तिसऱ्यांदा पंतप्रधान करा व भामरेंना देखील तिसऱ्यांदा खासदार बनवा अशी आव्हान सर्व मतदार बंधू भगिनींना अमित शहा यांनी केले राम मंदिराचा मुद्दा सत्तर वर्ष काँग्रेसने लटकवत ठेवला हे प्रकरण कोर्टात नेले परंतु मोदी पंतप्रधान झाल्यानंतर दुसऱ्या टर्म मध्ये न्यायालयाच्या निकालानंतर रा, राम मंदिराचे भूमिपूजन करण्यात आले व राम मंदिर देखील तयार झाले प्राण प्रतिष्ठा देखील त्याची करण्यात आली प्राण प्रतिष्ठेचे निमंत्रण दिल्यानंतर देखील उद्धव ठाकरे हे अयोध्येला आले नाही असा सवाल त्यांनी विचारत वोट बँकेला घाबरत असावे असा देखील त्यांनी टोला उद्धव ठाकरे यांना दिला आहे सोनिया मनमोहन यांचे सरकार असताना देशभरात बॉम्बस्फोट व्हायचे परंतु आमचे सरकार आल्यानंतर पंतप्रधान नरेंद्र मोदींनी सर्जिकल स्ट्राईक केला देशाची अर्थव्यवस्था अकराव्या नंबरवरून पाच वर आणली त्यामुळे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांना पुन्हा तिसऱ्यांदा पंतप्रधान करा आपली अर्थव्यवस्था देखील तिसऱ्या क्रमांकावर आणू असा विश्वास त्यांनी व्यक्त केला तर या सभेला उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस बांधकाम मंत्री दादा भुसे आमदार जयकुमार रावल आमदार अमरीशभाई पटेल माजी आमदार राजवर्धन कदम पांडे बबनराव चौधरी जयप्रकाश भावेस्कर निलेश कचवे बाळासाहेब बदाने अरविंद जाधव राम बदाने अजित गोपचडे दिलीप बोरसे धरती देवरे गजेंद्र आम्पडकर अनुप अग्रवाल नारायण पाटील डॉक्टर तुषार शेवाडे रामकृष्ण कलाने आशुतोष पाटील शंकरराव कलाने सुनील गायकवाड सतीश महाले मनोज मोरे प्रदीप कर्पे सुधीर जाधव संजय शर्मा शीतल नवले जितेंद्र सिंग भील प्रतिभादाय चौधरी जयश्रीताव आप्पा गौडी मायादेवी परदेशी कैलास चौधरी शशिकांत वाघ प्रशांत पाटील अनिकेत पाटील सुनील मोरे प्रभाकर पाटील वानखेडे नारायण भाऊसाहेब पाटील संग्राम पाटील किरण शिंदे शैलेंद्र आजगे सोनी कदम श्रीधर कोटावदे ज्योती बोरसे राजेंद्र पासपुते आदी सर्व पदाधिकारी यांनी या ठिकाणी उपस्थिती दिली होती तर यावेळेस हजारोच्या संख्येने या ठिकाणी मतदार कार्यकर्ते पदाधिकारी या जाहीर सभेसाठी उपस्थित होते देशाचा नेता निवडण्याची निवडणूक आहे लोकसभेमध्ये आपण ज्यांना निवडून पाठवतो ते आपल्या देशाचा नेता निवडत असतात त्यामुळे कोणाच्या हातामुळे आपला देश नाही कोण देशाचा विकास करू शकेल कोण सामान्य माणसाच्या आशा आकांक्षा अपेक्षा पूर्ण होऊ शकेल अशा नेत्याला निवडण्याकरता निवडणुकीमध्ये आपण एकत्रित आलो तुम्हारा एवीस विनंती करता आलो है पर आया हूं तक हिंदवी स्वराज की स्थापना करने वाले छत्रपति शिवाजी महाराज धर्मवीर संभाजी महाराज बाबा साहेब अंबेडकर जी और महात्मा ज्योतिबा फुले को भी मन पूर्वक प्रणाम करता हूं और फुले वालों आजकल जिनका नाम लेना उद्धव जी ने छोड़ दिया है वो वीर सावरकर को भी प्रणाम कर आज देश में चौथे चरण का चुनाव चल रहा है मैं देश भर में जहां जहां चुनाव हो रहा है महाराष्ट्र में जहां जहां चुनाव हो रहा है सभी जनता जनार्दन को अपील करना चाहता हूं अभी छह बजे का समय है संख्या में मतदान करकर आप देश को सुरक्षित करने वाली एक सरकार चुनकर भेजिए भाइयों बहनों चुनाव जो है दो खेमों में बटा हुआ एक और नरेंद्र मोदी जी है और दूसरी ओर राहुल बाबा है वाली कांग्रेस पार्टी और उनके साथी है और दूसरी ओर तेईस तेईस साल तक मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री रहने के बावजूद पच्चीस पैसे का जिन पर आरोप नहीं है ऐसे हमारे प्रिय नरेंद्र मोदी दीपावली भी की भी छुट्टी लिए बगैर सरहद पर जवानों के साथ दीपावली मनाने वाले नरेंद्र मोदी है नरेंद्र मोदी एक और चांदी के चम्मच के साथ पैदा हुए राहुल गांधी है और दूसरी ओर चाय बेचने वाले गरीब के घर में जन्म लेने वाले नरेंद्र मोदी कमल का निशान है उस पर जब आप बटन दबाओगे साहब को दिया हुआ एक एक वोट सीधा नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाने के काम में भाई बहनों मैं आप सभी से अब सीधी बात कर रहा हूं मुझे बताइए जरा शरद पवार राम मंदिर के मुद्दे को अटका के कोर्ट में जाते रहे अरे एक बार सरकार तो बनाओ बाकी सब भी हो जाएगा मुझे बताओ भाई राहुल जी उद्धव जी ने प्राण प्रतिष्ठा में जाना चाहिए था या नहीं जाना चाहिए था जोर से तो बोलो जाना चाहिए था या नहीं जाना चाहिए वो नहीं गए क्यों नहीं गए क्योंकि उनको अपनी वोट बैंक का डर लगा मैं बताता हूं हमें वोट बैंक का डर नहीं है नरेंद्र मोदी जी ने काशी विश्वनाथ औरम देव था वो काशी विश्वनाथ का कॉरिडोर बनाने का काम भी नरेंद्र मोदी जी ने सोमनाथ का मंदिर सोने का बन रहा है और इसके साथ साथ सारे अपने श्रद्धा केंद्रों का फिर से महिमा मंडल नरेंद्र मोदी जी भाइयों बहनों श्रद्धा केंद्रों के पुनरोद्वार के साथ साथ नरेंद्र मोदी जी ने करने काम किया मुझे बताओ बड़े वालों ये जो कश्मीर है हमारा है या नहीं है हाँ। जो तो बोलो है या नहीं है हाँ। एक कहते राजस्थान और महाराष्ट्र वालों का कश्मीर से आग लेते खड़गे साहेब अस्सी पार कर गए अब दूल्हे वाले कौन नहीं जानते हो दूल्हे का बच्चा बच्चा के लिए अपनी दे सकता है चांद्रोन सत्तर सत्तर साल से त्रुष्टिकरण की राजनीति के लिए कांग्रेस पार्टी ने धारा तीन सौ सत्तर को संभाल कर रखी आपने नरेंद्र मोदी जी को दूसरी बार प्रधानमंत्री बनाया मोदी जी ने धारा तीन सौ सत्तर को पांच अगस्त 2019 तो को समाप्त कर भारत का तिरंगा कश्मीर के आसमान में लहराने का था नरेंद्र मोदी भाइयों बहनों है तो महाराष्ट्र की जनता को बताइए धारा तीन सौ सत्तर हटनी चाहिए थी कि नहीं हटनी चाहिए आतंकवाद को समाप्त करने का काम किया है मोदी जी ने देश में नक्सलवाद को समाप्त करने का काम किया है कि कांग्रेस की सरकार थी सोनिया मनमोहन की सरकार मोदी जी आए फिर से उन्होंने गलती की उरी और पुलवामा में हमला किया मगर इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे दस दिन में पाकिस्तान के घर में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक करके आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र बाबा देश को सुरक्षित कर सकते हैं क्या अरे से बोलो कर सकते हैं क्या समृद्ध कर सकते हैं क्या कांग्रेस पार्टी ग्यारह ग्यारह साल तक देश के अर्थतंत्र को ग्यारहवें नंबर पर रखी मोदी जी ने दस साल में अर्थतंत्र को ग्यारहवें नंबर से पांचवें नंबर पर लाने का काम कर दिया और भूले वालों में कह कर जाता हूं मोदी गारंटी याद रखना तीसरी बार प्रधानमंत्री मोदी जी को बना दो देश को हम दुनिया का तीसरे नंबर का अर्थतंत्र बनाएंगे तीसरे नंबर भाइयों बहनों नरेंद्र मोदी जी ने पूरे देश में विकास को आगे बढ़ाया है यहां पर देवेंद्र जी ने बताया है कि पानी की समस्या के लिए ढेर सारा काम दूल्हे में हुआ है सिर्फ दूल्हे में तीन लाख पचास हजार घरों में नल से जल पहुंचाया कई सारे जल प्रकल्प इरिगेशन के प्रोजेक्ट रुके हुए थे सोलवाड़े जमफल कैनोली सिंचाई योजना इसके साथ साथ कई सारी सिंचाई योजना को करीब करीब 2500 करोड़ रुपया खर्च कर की पानी की समस्या को हल करने का काम देवेंद्र जी और जी और मालेगाव और नागपुर सूरत हाईवे ये सारे हाईवे धूल्हे में, दुले में, दुले में एक बार जीवन करने का काम नरेंद्र मोदी जी और देवेंद्र फडणवीस के के आचार संहिता समाप्त हुई आपके बैंक अकाउंट के अंदर चार हजार करोड़ रुपया सीधा ट्रांसफर होने वाला है भाइयों बहनों सीधा भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने महाराष्ट्र में विकास के लिए लगभग लगभग पंद्रह लाख करोड़ रुपया भेजने का काम किया है परंतु एक उद्धव ठाकरे भी वो जवाब दे जब कांग्रेस की सरकार थी तब आपने क्या किया था भाइयों बहनों के धूले के अंदर ढेर सारे काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किए अठारह आवासों को बनाने का काम दुनिया में I'm आप बताइए राहुल गांधी के साथ आप सहमत क्या? और उदय और उनके साथी सनातन धर्म का विरोध करते शिवाजी महाराज ने पूरा जीवन हिंदी स्वराज की स्थापना के लिए न्योछावर कर दिया इस सनातन धर्म का विरोध इस एंड कंपनी करते हैं उद्धव जी के साथ उद्धव ठाकरे आप महाराष्ट्र की जनता के सामने स्पष्ट करिए कि आप सनातन के विरोध में इनका समर्थन कर रहे हो या नहीं कर रहे बहनों मैं आप सभी को पूछना चाह कोरोना का टीका आप सभी को लगा है या नहीं लगा है जरा लगा है तो दोनों हाथ उठाइए दो? मुझे बताओ पच्चीस पैसा भी देना पड़ा है मोदी जी ने सामने से कॉफी पिलाकर कोरोना का टीका दिया ना मुझे बताओ कोरोना जैसा कोई संकट देश पर आता है ये इंडिया अलायंस के नेता गैस पानी घर बिजली स्वास्थ्य की सेवाएं मुफ्त अनाज पहुंचा सकते हैं क्या भाइयों के इकट्ठा हो गया मैं इसलिए आप सभी को कहने आया एक बार 20 तारीख को सभी काम साइट पर रखकर नरेंद्र मोदी के नाम पर जनता पार्टी के कमल के निशान पर बटन दबाइए। मुझे बताओ भाइयों बहनों 20 तारीख को कांग्रेस साहब को जिताओ